निमित निर्मान निर्मलवानी ऐसी अपनी बनाओ संपन संतुस्ट और संपून पवित्र बच्चों अब बन जाओ घर चलना है घर चलना है देर हो रही और न देर लगाओ सुनो सुनो क्या कहती दादी जरा गौर फर्माओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम में आओ दुखियों की चेतकारे क्या तुम तलक न आई क्या भग्तों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ अब कुछ तरस तो खाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर्वस्वफ न देकर बादा हरित निवाया जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर्वस्वफ न देकर बादा हरित निवाया मेरे समान बनकर तुम भी वादा निभाओ तुम भी वादा निभाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चो वतन में आओ अब मुझे को न बुलाओ मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक इंतजार मैं बतन में करता रहूंगा कब तक अब देर ना लगाओ आओ वतन सजाओ आओ वतन सजाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चो वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्चो वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं संपूर नमाउन अव्यक्त वायुमंडल मन्यकाग्र बुद्धी स्थिर शरीर की सारी हल्चल समाप्त सभी आवासों से परे अवस्था संपूर नशरीर शितिल वायुमंडल में अव्यक्त प्रवाः देह के भव्यभाल पर विराजमान मैं एक चैतन्य जोती हूं चमकता से दारा संपूर नात्म विमाने स्थिति रिशियों में राज रिशी तबस्वियों में महा तबस्वियों में महा योगी में एक तजस्वियात्मा हूं संपूर्न चेतना ब्रकुटी के मत्यक गेंदृत मुझा तमा से संपूर्न शरीर में दिव्य प्रकाश में रहा है मुझा आत्मा से जहूर चारो तरफ दसो दिशाओं में शक्ति की तरंगे पहल रही है संपूर्न वातावरन शक्ति शाली एक एक आत्मा से इस संपूर्न सबाग्रह में शक्ति आविकीर्न हो रही है मैं आत्मा नुभो कर रही हूं संपूर्न शक्ति का मन संपूर्न शक्ति बे आवाज सभी आवाजों से परे ब्रुकुटी तक्त पर विराजमाई मैं चैतन्य ज्योती शक्ति का अनुभाव कर रही हूं देरे देरे इस शरीर को यहीं छोड़ मैं आत्मा फरिष्टा स्वरूब धारन कर अकाश में हूं निर्भार निर्बोज संपूर्न हलकापन सारी थकान जैसे मिट गई सारे संकल भलके सुक्ष्म देहधारन कर अन्तवाक शरीर सहित मैं आत्मा अकाश में हूं उड़कर पहुच गई अरावली परवतों के बीच मैं फरिश्टा देख रहा हूं मदुबन की वो तपो भूमी वो पांडव भवन नुमा शाम का समय संपूर्न साइलेंस तपस्वियों की भूमी ब्रम्हा की कर्म भूमी ब्रम्हा की कर्मा तीत भूमी मैं फरिश्टा नीचे उतरता हूं अनुभाव कर रहा हूं मैं मदुबन के आंगन में हूं ब्राम्हानों का संगटन पवित्रता की खुश्पु आ रही है रोम रोम पुलकित हो रहा है अब मैं फरिश्टा शान्तिस्तंब के पास हूं अव्यक्त बाबा के महवाक्य गूंज रहे है यदि शक्तिशाली बनने का संकल्प हो तो शान्तिस्तंब पर आजाना अनुभा हो रहा है शान्तिस्तंब से शक्तिशाली किरने निकल लिए मुझा तमा में भर रही है फिर से अव्यक्त बाब दादा की आवास बच्चे तुम अब शान्तिस्तंब की परिक्रमा लगाते हो जब तुम स्वेम शान्तिस्तंब बन जाओगे बाब तुम्हारी परिक्रमा लगाएंगे तुम्हारी फिरी शान्तिस्तंब की आगे बाबा जब हम माते हैं तेरे शान्ति स्थंग के आगे बाबा जब हम माते हैं बरदान लुटाते हुए तुमको सदा पाते हैं तेरे शान्ति स्थंग के आगे बाबा जब हम माते हैं इक पर कभी ना गुजरे उनको बगेर देखें चलती वो सल हमारे आथों में हाथ लेके तेरे स्लीह भरे नेलों में हम सारे खुजाते हैं बरदान लुटाते हुए तुमको सदा पाते हैं तेरे शान्ति संग के आगे बाबा जब हम माते हैं हमको तो ने यकी है तुम तो यही नहीं हो पहले भी तुम यही थे अब भी तो तुम यही हो मधुबन के हर एक शे में तेरी जलक पाते हैं मरदान लुटाते दुए तुमको सदा पाते हैं तेरे शान्ति संग के आगे बाबा जब हम माते हैं सर्मा थे तेरी आग्या रख करके चरहे हैं साहारी बालना से अग्य को पर रहे हैं हम बच्चों की आखों से बाबा नुस्काते हैं मरदान लुटाते हुए तुमको सदा पाते हैं तेरे शान्ति संग के आगे बाबा जब हम माते हैं तेरे शान्ति संग के आगे बाबा जब हम माते हैं आपी पाप दादा कौन सिच्चिल कराने जायते एक सिकंड में शांती की शक्ति स्वरोप बन जाओ एक कर पोती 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 एकक पोती एक कर पोती सारे तेक पे एक सिकन पीच पीच में निकाल अप्यास करो साइलेंस का संग खलब किया औस्वरोब हुआ इसके लिए समय किया अवश्यक्ता नहीं एक सिकन का व्यास करो साइलेंस साइलेंस मध्यास का अवश्यक्ता अ Extrarics हाईल एक साइलेंस मैं परिष्टा अनुभाव कर रहा हूँ कि मैं शक्ति स्तंब बन गया हूँ एक अलोगिक शक्ति का अनुभाव अब यहां से उड़कर मैं फरिष्टा पहुच गया हिस्ट्री हॉल में सभी पुर्वजों का वर्दानी हस्त मेरे सिर पर फिर से बाबा के महवाक्य सुनाई दे रहे हैं बच्चे यदि व्यर्थ संकल तेज चल रहे हो तो हिस्ट्री हॉल में आ जाना मन के सारे व्यर्थ समाप्त हो रहे हैं मन समर्थ संकल्पों से भर रहा है अब मैं फरिष्टा बाबा के कमरे में नुमा शाम का समय यग्य की आदि भूमी मधुर भूमी मनुरंजन भूमी तपस्या भूमी परमात्मवतरन भूमी बाबा के महवाके बच्चे जदि बाब समान बनना हो तो बाबा के कमरे में आ जाना निहार रहा हूँ बाबा को बाबा जो संकल्ब तुम्हारे वो आज से मेरे जो बोल तुम्हारे वो आज से मेरे जो कर्म तुम्हारे वो आज से मेरे जैसी चलन तुम्हारी वैसी मेरी जो भावनाए तुम्हारी वो भावनाए मेरी जो स्मृती तुम्हारी वो स्मृती मेरी जो स्वप्न तुम्हारे वो स्वप्न मेरे जो द्रिष्टी तुम्हारी, वो द्रिष्टी मेरी जो वृत्ती तुम्हारी, वो वृत्ती मेरी जो द्रिष्टी कौन तुम्हारा, वो द्रिष्टी कौन मेरा जो संस्कार तुम्हारे, वो संस्कार मेरे मैं बाप समान संपूर कर्मयोगी फरिष्टा हूँ अब मैं फरिष्टा उड़कर पहुँच गया बाबा की कुटिया में संपूर न साइलेंस बाबा की महवाक्य सुनाई दे रहे बच्चे दिवदास हो जाओ तो बाबा की कुटिया में आजाओ बाप से रूह रिहान करने बाबा के सम्मुख बैठा हूँ बाबा से बाते कर रहा हूँ आज मैं बाबा को वो बाते बता रहा हूँ मेरे अपने जीवन की जो मैंने आज तक किसी से नहीं बताई बाबा से बाते करेंगे सब कुछ सच्चे दिल से उसे सुना देंगे बाबा जब से ब्रामन बना हूँ इस जीवन में ये ये हुआ है बाबा बरतमान ये मेरा पुर्शार्थ है बाबा ये मेरा वो संसकार है जो नहीं बदल रहा मैं क्या करो आप बताओ अपने परिष्टा वापस मदुवन की आगन में पवित्रता की खुश्पू मेरे अंदर भर गई रोम रोम पुलकित रोआ रोआ खुशी की पुलक से भर गया रोम पुलकित की खुशी की खुशी की खुशी की खुश्पू रोम पुलकित की खुशी की खुश्पू जिसकी सुगंध से जीवन में सुख ही सुख मिला जिसकी सुगंध से जीवन में सुख ही सुख मिला यही अनादी रंग है अपना यही तो आदी स्वरूप है यही अनादी रंग है अपना यही तो आदी स्वरूप है इसी में शांती की छाया है इसी में सुख की दूप है कल्प कल्प के भाग भवन की यह आधार शिला जिसकी सुगंध से जीवन में सुख ही सुख मिला जिसकी सुगंध से जीवन में सुख ही सुख मिला कल्प कल्प के दूप सुओ को अधिरों पर बिखरी सचा अंतर में निर्मलता आए अधिरों पर बिखरी सचाए अंतर में निर्मलता आए विराजित तर्के मंदिर में मन की मूरति मुसकाई देन प्रभु की सब को देने चला ये काफिला जिसकी सुगंध से जीवन में सुख हे सुख मिला जिसकी सुगंध से जीवन में सुख हे सुख मिला कर दो अनल जिसकी सुख मिला भी विला उनल जिसकी सुख मिला जाए जाए निश्चे ने निश्चिन्त किया निश्चित विजय हमारी जिसकी सुगंध से जीवन में सुख ही सुख मिला फिर से आकाश में और अब पहुँच गया सुख्ष में वतन अव्यक्त बाप दादा मेरे सम्मुक खड़े बाबा की शक्ति शाली दृष्टि मुझ पर पवित्रता की अनंत धराए मुझ आत्मा में समा रही बाबा के मस्तक से अनंत शक्तिया मुझ आत्मा में भर रही है बाबा ने अपना वर्दानी हस्त मेरे सिर पर रख दिया जैसे कि एक सुरक्षा कवच निर्मान हुआ है निरंतर प्रभू छत्रचाया का अनुभाव मैं फरिष्टा अनुभाव कर रहा हूँ मेरे उपर परमात मुच्छत रचाया है बाबा मुझे अब दिलबते रहे बच्चे विजय भावा बच्चे निर्विक नभाव सफलता मूर्थ भावा इन वर्दानों को पाकर ऐसा अनुभा हो रहा है जैसे मैं इनका स्वरूप बन चुका हूँ अब बाबा ने दोनों हाथ मेरे अपने हाथ में ले लिए एक उर्जा का प्रवा हो रहा है भगवान ने मेरा हाथ थामा है अब कैसा डर कैसी चिंता भगवान ने हाथ पकड़ लिया है मैं निश्चिंता अत्मा हूँ के अद्चिंता है कि अजम करें वे अद्चिंता है कि अजम करें संपूर्णमा बेहावास चुपी एक वो है और एक मैं हूँ बस एक कियाद बस एक से प्यार एक से सर्वसंबंद एक बाप दूसरा नकुवी एक बाप एसंसार एक बल एक भरोसा बस एक कही गुनगान एक की ही महिमा एक रस्तिती एक में ही सब कुछ एक से ही सब कुछ एक के लिए ही सब कुछ एक आい एक कुछ एक में एक बाप एक कही एक कुछ एक में एक कुछ मैं आत्मा, उसे एक में समाई हुई, एक को पाया, सब कुछ पाया, सुक्ष्म वतन में बाबा से मिलाकात, एक अद्बूत अनुभाव, आपने परेश्टा इस सुक्ष्म शरीर को यहीं छोड़ परमधाम की और बढ़ता हूँ शान्तिधाम संपूर्ण मुक्तिकानुभा मुक्तिधाम आवाज रहित दुनिया निर्वान निराकारी दुनिया जो तिर्विंदु आत्मा है आत्मा की नगरी मनियो का अगार रूत्रधाम ब्रह्म वलूक मैं आत्मा उस निराकारी जाड में हूँ देख रही हूँ मेरे संपूक श्युबाबा श्युबाबा का पहला स्वरूप महाचोति मैं आत्मा महाचोति के सम्मुख हूँ उसका संपूर्ण प्रकाश मुझ में समा रहा है और कोई संकल्ब नहीं महाचोति और मैचोति आत्म जोत जना दें परम जोति से आत्म जोत जना दें जला दे चलोश पिता से सभी को मिला दे चलोश पिता से सभी को मिला दे परम जोति से आत्म जोत जना दे सर्योग से सात्म जोत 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 जना दे चली सभी को लेकर चली स्की हसे हाथ में हाथ लेकर हम है सती के सभी है हमारे सदा के लिए भेड दिल से बुला दे चलोश पिता जोत जना दे बाबा का दूसरा स्वरूप चैतन्य बीच मैं आत्मा उस बीच से साथ COMBINED हूँ श्वाबाकातिस्वास्वरूप बिंधी मैं भी बिंधी और वो भी बिंधी उस बिंधी की संबूर्न चमक मुझ में आ रही है भाबा का चवधा स्वरूप चमकता सितारा स्टार मैं भी स्टार और वो भी स्टार स्टार किया सारा प्रकाश सारा लोग मुझ में समा रहा है भाबा का पाच्वास्वरूप सूर्य ज्यान सूर्य से सारी किर्णे मुझ पर पवित्रता के सूर्य की सारी रश्मिया मुझ पर शिर बाबा का छट्वास्वरूप सागर प्रेम का सागर मैं आत्मा डूपती जा रही हूँ इस सागर में और नीचे और गहरे में आनन्द का सागर मैं आत्मा खो गई हूँ इस आनन्द के सागर में शक्तियो का सागर बाबा की एक एक शक्ति मेरे अंतर तम में समा रही है श्रिव बाबा का सात्वा स्वरूप स्वीट का पहाड मैं आत्मा इस पहाड को हप कर रही है बाबा की सारी स्वीटनेस मधूरता मुझ में समा रही है मैं निराकार आत्मा परमधाम में हूँ निहार रही हूँ अपने परमधा को निस्दब्ददा कम्व्लीट साइलेंस निश्दददा अब मैं हाता धेरे धेरे निचे उतरती हूँ सुक्ष्म वतन में सुक्ष्म वस्त्र धारन कर और नीचे ग्लोब पर मेरे पैरों से पवित्रता की शक्ति शाली किरने संबूर्ण ग्लोब को अच्छा दित कर रही और नीचे संबूर्ण वायुमंडल शुद्ध पाचो उत्तत्व मेरी पिवरिटी से प्रभावित हो रही मैं पवित्रता का परिष्टा संसार की एक एक आत्मा को पवित्रता की किरने प्रदान करता हूँ और धीरे धीरे वापस इस तन में प्रवेश् मेरी आखों के सामने बाबा बेठे हैं अगले कुछ पल संबूर नमान में केवल बाबा को देखते रहूंगा अरे शिव की याद रहेगी तब आखों में समाया वो होगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ऐसा प्रिय जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा जहां होता है मानम का धन वही होता है उसका मन इसलिए परमात्मा ने बताया मुझसे लगा लो अपना मन हमसा नहीं कोई जमाने में रचना रचता का ग्यान जिसे पर ऐसा भी मनना होगा नहीं कभी अफिमान जिसे यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा यह दुनिया तो माया भी है माया से भला कैसी यारी अपने तो दो ही ठिकाने है वैकुंत दुनिया निराकारी दुंदला सांधी आरा है दिपक से उजिया रा होगा यह आँख भिटन का दिपक है यह ज्यान जिवन दिपक होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा अरशिव की यादि रहेगी तब आँखों में समाया वोगा हम धन्यत भी बन पाएंगे जब वैसा प्रिय जिवन होगा यहां हमारा तन होगा बहा हमारा मन होगा तन होगा तन होगा कि यहां हमारा तन होगा